भारत के 3 सबसे पावरफुल ट्रैक्टर बताता हूँ जिनमें इतना पावर मिलता है कि जो किसी ने सोची ना होगी। नंबर 3 प्रीत 9049 AC4WD 96 हॉर्स पावर वाला ये ट्रैक्टर आता है एयर कंडीशन के बिन के साथ। प्रीत 9049 AC खेतों में आराम और ताकत दोनों का परफेक्ट कॉम्बो है। नंबर 2 न्यू हॉलैंड 5630 75 हॉर्स पावर का दमदार इंजन और जबरदस्त टॉर्क। न्यू हॉलैंड 5630 हर तरह की खेती के लिए एक भरोसेमंद साथी है। नंबर 1 जॉन डियर 6120 ये है असली पावर हाउस। 120 हॉर्स पावर इंटरनेशनल लेवल की टेक्नोलॉजी। जॉन डियर 6120 किसानों का सपना और खेतों का बादशाह है।